बॉल और जो उठा दिया है बॉल आ रही है सीमा रेखा से बाहर 4 रन के लिए। सालियारा अगली बॉल अनीस दी और उठा दिया है बॉल सीमा रेखा से बाहर 6 रन। और फिर उठा दिया है बॉल जा रही है सीमा 6 रन। सामना करने के लिए तैयार और फिर उठा दिया है शॉट है यार भाई यार, बहुत ही लंबा छक्का। गोल में बॉल गई लेकर आए भाई ये बॉल और फिर उठा दिया शॉट है यार भाई। अभी ये बॉल सोनू टुम्बन और उठा दिया है फिर जहां से खत्म किया था भाई बैटिंग है। गोल में गई लेकर आए 6 रन के लिए भाई। अगली बॉल दे और फिर उठा दिया है आउट। अच्छी बल्ले ये बॉल और ये उठा दिया है बॉल जा रही है सीमा रेखा की तरफ फील्डर पीछे है 4 रन। परवीन और ये बॉल खेल दिया उसे 4 रन के लिए। ऑन की ये बॉल और उठा दिया बल्ले पर अच्छे तरीके से बॉल सीमा रेखा से बाहर 6 रन। ये बॉल फिर उठा दिया है ले ना जाऊं ना जाऊं ना जाऊं। बॉल उनके पीछे 6 रन। चलो फ्री होता है ये बॉल उसे उठा दिया है और फिल्डर बॉल की 4 रन। एक छक्का खाने के बाद सीमा रेखा से बाउंड की है बॉल 66 नंबर की जर्सी में और एक बार फिर उठा दिया है बॉल सीमा रेखा से बाहर 6 रन लेकर जाएगी। और ये बॉल फिर उठा दिया बॉल और ये बहुत ही शानदार छक्का छक्के से महाराजा गंगा सिंह स्टेडियम में ये बॉल एक बार फिर उठा दिया है और ये ऊंचा लंबा छक्का। ये बॉल छक्का लगाने के बाद फिर उठा दिया है 10 बोला 10-6। देखते ही रह गए सीमा रेखा के बाद छक्का दिया था। ये बॉल सामना करने के लिए 4 और ये एक और चौका 4 खाने वाला के नाजिम की ये बॉल और ये नतीजा वही जहां से पिछले ओवर में छोड़ा था 6 रन। कदम का स्वागत किया ये बॉल फिर उठा दिया उसे और ये मुझे लगता है छक्का। ये बॉल फिर उठा दिया 10 बोला 10 छक्के। 6 रन। मुझे लगता है आज पता नहीं क्या हो गया सालीवाला के बल्लेबाजों को लगातार हैट्रिक पर हैट्रिक लगाई जा रही है।